तो गाइस अगर आप सोच रहे हो एक इंटेल आर्क A750 ग्राफिक कार्ड के साथ एक पीसी बिल्ड करने का, तो यस यू आर ऑन द राइट प्लेस। तो हमने इस पीसी को बिल्ड किया है इंटेल आर्क A750 ग्राफिक कार्ड के साथ i7 के 13700 के सीरीज के एक प्रोसेसर में। इस पीसी में हमने कोई भी RGBs का मतलब वो नहीं पाला हुआ है, क्योंकि कस्टमर को चाहिए था एकदम क्लीन पीसी जो कि एकदम क्लासी दिखे ब्लैक कलर में। तो इसीलिए ग्राफिक कार्ड भी देख सकते हो कितना कूल लग रहा है। तो इस पूरे पीसी को बिल्ड किया है हमने 1,09,000 रुपए में। अब देख सकते हो कंपोनेंट कितने स्ट्रॉन्ग लगाए हैं। i7 का प्रोसेसर, 6000 मेगाहर्ट्ज रैम, Z790 मदरबोर्ड, 750 वाट पावर सप्लाई एंड NZXT का एक कैबिनेट। तो ये पूरा पीसी इतने अफोर्डेबल प्राइस में बिल्ड किया है इन्फिनिटी गैजेट्स ने। तो अगर आपको भी एक ऐसा पीसी चाहिए तो जरूर आइएगा नेहरू प्लेस न्यू दिल्ली, इन्फिनिटी गैजेट्स।